235 बोतल कफ सिरप जबत सह 4 गिरफ। एक बोलेरो गाड़ी में कफ सिरप जाउथबा खबर पाई गाड़ीटी को अटकाई सुंदरगढ़ टाउन थाना पुलिस। गाड़ी भीतर 235 बोतल कफ सिरप जबत सह 4 जन को गिरफ करा जायछि। गिरफ अभियुक्त 4टी मोबाइल 46,000 टंका जबत होईछि। घटनार आउ केउ माने संपृक्त अछंती आरो चेर केते दूर लंबिछि सेने तदंत करुछि पुलिस। इवनिंग रे गोटे इंटेलिजेंस इनपुट मिली जे किसी पिला गोटे बोलेरो गाड़ी रे कंट्राबांड कफ सिरप इलीगली धरिक जाऊँगी। ये खबर पाइला पर आमर जो एसटीओ ऑफिस अच्छी से बोलेरो को आमर पेट्रोलिंग टीम आम थाना ऑफिसर इंटरसेप्ट करते जांच समय से 235 बोतल 100 ml लेखा आमर कफ सिरप मिलता एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट प्रेजेंस में ये सब कंट्राबांड कफ सिरप सीजर होती। उक्त बोलेरो गाड़ी सीज कराई 46,750 रुपीज पाखर जो मिलता है जबत कराई। उक्त पिला पाखर 4टा मोबाइल फोन जबत कराई। अंडर सेक्शन 21C 25 और 29 NDPS एक्ट रुजु कर तार तदंत बर्तमान चली।